आज की इस वीडियो में पबजी टेस्ट करने वाले हैं टेक्नो कैमोन 17 का। तो दोस्तों वीडियो में बने रहेगा लास्ट तक, और चैनल पर आप नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, क्योंकि सबसे पहले लाते हैं पबजी टेस्ट वाला वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं हम इसमें प्रोसेसर की। तो आपको इसमें देखने को मिल जाएगा मीडियाटेक की तरफ से हेलियो G17 का प्रोसेसर। तो प्रोसेसर काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है गेमिंग के लिए। वहीं पर अगर बात कर लेते हैं बैटरी की, तो 5000 mAh का बैटरी मिलेगा, जो कि करेगा फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट। तो बॉक्स के अंदर आपको 18 वाट का फास्ट चार्जर मिल जाएगा। तो आपको डिस्प्ले की अगर बात कर लेते हैं तो 6.8 इंच का फुल HD प्लस का डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो कि आएगा पंच होल के साथ, जिसमें बेजल्स बहुत ही कम देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों गेमिंग के लिए काफ़ी बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है टेक्नो कैमोन 17। चाहे इसके अगर डिस्प्ले की बात कर लेते हैं तो डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है, बैटरी बैकअप भी काफ़ी बेस्ट आपको दे देगा। वहीं पर आपको इसमें प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। तो अपने प्राइस रेंज के अंदर टेक्नो कैमोन 17 गेमिंग के लिए काफ़ी बेस्ट होने वाला है। तो अगर इसकी प्राइस की बात कर लेते हैं तो 9,999 रुपये, तो 10,000 में आपको जल्द ही इंडिया में देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों 10,000 के अंदर टेक्नो कैमोन 17 काफ़ी बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है गेमिंग के लिए। तो इसमें अगर आप पबजी प्ले करते हो नॉर्मली तो काफ़ी बेस्ट आपको एक्सपीरियंस दे देगा, थोड़ा सा भी लैग नहीं आएगा। वहीं पर आप इसमें हाई एंड सेटिंग पर अगर प्ले करते हो तो लैग देखने को मिल जाएगा। तो ये आपको नॉर्मली पबजी यूजर के लिए काफ़ी बेस्ट स्मार्टफोन होने वाला है। अगर आप हाई एंड सेटिंग पर प्ले करोगे तो थोड़ा सा लैग देखने को मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो काफ़ी बेस्ट एक्सपीरियंस दे देता है आपको नॉर्मली यूज करने पर। इसमें आपको फुल HD प्लस का डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, तो डिस्प्ले काफ़ी बेस्ट आपको दे देगा। वहीं पर 5000 mAh का बैटरी मिल जाता है, तो 7 से 8 घंटे का प्लेबैक दे देगा पबजी खेलने पर। और जो प्रोसेसर देखने को मिलता है हेलियो G17, तो आपको थोड़ा सा भी लैग नहीं देखने को मिलेगा, नॉर्मली यूज कर सकते हो। अगर हाई एंड सेटिंग पर प्ले करते हो तो थोड़ा सा लैग देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों कॉमेंट बॉक्स में बताइएगा कैसा लगा टेक्नो कैमोन 17 का पबजी टेस्ट वाला वीडियो। सबसे पहले लाता हूँ पबजी टेस्ट वाला वीडियो। तो हमारे चैनल पर आप नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।